हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे एमरोडिल एस सिरप के बारे में कि इसका प्रयोग क्या है, इससे बेनिफिट्स क्या मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों इसकी जो एमआरपी है दोस्तों है 36.15 रुपये। और ये जो कंपनी है दोस्तों है अरिस्टो कंपनी। दोस्तों अरिस्टो कंपनी का है ये। और इसमें होता है दोस्तों एमरोक्सल हाइड्रोक्लोराइड और सल्बूटामोल, जो कि दोस्तों ये अडल्ट के लिए इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों, जो खांसी के इलाज में लेते हैं दोस्तों, जो श्वसन नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करके दोस्तों बाहर निकालने का काम करता है। और नाक बहने या छींकने या खुजली और आंखों से बार बार पानी आना, उन कंडीशन को भी ठीक करता है दोस्तों। और इसका प्रयोग दोस्तों दिन में हम 2 बार या ज़्यादा हो सकता है तो 3 बार भी ले सकते हैं दोस्तों। ये बहुत फ़ायदेमंद सिरप है दोस्तों। और आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा या समझ अच्छी तरह से आ गया है तो हमारा चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।